कैसे हैं दोस्तों। आज की इस वीडियो में ये जिग्मा का ब्लोअर फैन रूम हीटर है दोस्तों। और इसमें जो प्रॉब्लम है, जो दिक्कत है, यहाँ से पहले आपको सीरीज़ वाला पावर कनेक्ट करके आपको दिखाते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तो यहाँ पर इसको चेक करते हैं और यहाँ से ऑन करते हैं दोस्तों। तो इसमें काफ़ी साउंड प्रॉब्लम है, काफ़ी तेज़ आवाज़ कर रहा है, घर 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 घों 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 घों। ये इसमें यही दिक्कत और यही परेशानी है। तो आज की इस वीडियो में इसी को ठीक करके आपको दिखाएंगे। अगर आपके ब्लोअर फैन में ऐसी दिक्कत आती है, जाम प्रॉब्लम या साउंड प्रॉब्लम या स्लो प्रॉब्लम, तो इस तरह से ठीक कर लीजिएगा। तो यहाँ पर सारे स्क्रू को खोल लेंगे और खोल के ये जो ऊपर का ढक्कन है, ये कवर है, यहाँ से इस तरह से हटा लेंगे। ओके। और यहाँ पर जो हमारा मोटर होता है दोस्तों, इसमें काफ़ी डस्ट वगैरह, गर्दा वगैरह या धागा वगैरह फंस जाता है और जिसकी वजह से जाम हो जाता है या साउंड प्रॉब्लम हो जाता है। तो इसको ठीक करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर जो हमारा मोटर का ब्लेड है, ऊपर यहाँ पर एक लॉक होता है। तो इस लॉक को यहाँ से इस तरह से निकाल लीजिएगा। ऐसे इस लॉक को निकालिएगा तो हमारा जो ब्लेड है तभी निकलेगा यहाँ से। तो इसको यहाँ से निकाल लेंगे और इस ब्लेड को यहाँ से खींच लेंगे इस तरह से आराम से। ओके। देख रहे हैं काफ़ी डस्ट वगैरह और इसमें धागा सॉफ्ट में लग जाता है, जिसकी वजह से दिक्कत आती रहती है। तो इसको यहाँ पर खोलेंगे तो यहाँ पर मोटर के प्लेट पर यहाँ पर दो स्क्रू है दोस्तों। ये दोनों स्क्रू को यहाँ से बारी बारी खोल लेंगे इस तरह से। तो हमारा जो ऊपर का ये सॉफ्ट का प्लेट है, यहाँ से इस तरह से इसको अलग कर लेंगे। यहाँ से उठाएंगे तो हमारा अलग हो जाएगा। ओके। और ये काफ़ी डस्ट से है, तो इसको यहाँ से जो हमारा रूटर है और ये इसको अच्छे से सफाई कर लेंगे। और सफाई करके जो हमारी ये बॉडी है, इसको भी यहाँ पे सारे डस्ट वगैरह यहाँ से सफाई कर लेंगे। तो फटाफट यहाँ से सफाई करके कपड़ा से या ब्रश से इसको अच्छी से साफ़ कर लीजिएगा, पोंछ लीजिएगा। ओके। और जो हमारा ये ब्लेड है, इसको भी सफाई कर लीजिएगा, चाहे आप धुल लीजिएगा, धुल के इसको सुखा के इसको लगाना है। तो यहाँ से सफाई कर लेंगे। ओके। और यहाँ पर जो हमारा बुश है, ये मोटर में अंदर जो एक बुश होता है दोस्तों, यहाँ पर बीच में, उसमें यहाँ पर ऑयल लगाएंगे। यहाँ पर सूख जाता है और सॉफ्ट हमारा गड़गड़ कर भी करता है, इसी आवाज़ भी करता है। तो इसको यहाँ पर जो सॉफ्ट है, इसके नीचे गद्दी लगी थी, इसको गद्दी को यहाँ से ऑयल से तर कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको दिखाते हैं, ये जो हमारा शाफ्ट है, इसके नीचे यहाँ प्लेट पर एक गद्दी होती है बुश पर, इसको तर कर दीजिएगा। तो जो साउंड प्रॉब्लम है या घड़घड़ाहट प्रॉब्लम है या जाम प्रॉब्लम है, इससे काफ़ी इसको आपको मदद मिलेगी। तो इस तरह से इसको ठीक कर लीजिएगा। ओके। और इसको यहाँ शाफ्ट ऊपर बैठाएँगे और बैठा के, और जो हमने यहाँ पर दो स्क्रू खोले थे, यहाँ पर दोनों स्क्रू को लगा के बारी बारी, और इसको दोनों स्क्रू को अच्छी से टाइट कर लीजिएगा। और टाइट करके यहाँ से ये हमारा फ्री हो जाएगा। ओके, बराबर। और यहाँ पर जो हमारा ये मोटर, इसको भी देख लेंगे। अगर ये लूज़ रहेगा, ढील रहेगा, हिलेगा, काँपेगा, तो इसको यहाँ से दो स्क्रू है नीचे, इसको भी अच्छी से टाइट कर लेंगे इस तरह से, ताकि हमारा मोटर हिले डुले ना। ओके, हो गया। अब ऊपर का यहाँ पर ब्लेड, इसको बैठा लेंगे इस तरह से, बराबर। और जो लॉक यहाँ से निकाले थे, इस लॉक को यहाँ पर इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको नीचे यहाँ पर आराम से बैठा लीजिएगा। ये बैठ जाएगा। ये हमारा बनकर रेडी हो गया। अब इसमें साउंड प्रॉब्लम और जो जाम प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी। ओके। अब इसको चेक करते हैं, चेक करके आपको दिखाते हैं। दोस्तों, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, ताकि इसी तरह की वीडियो आपको बढ़ावा मिलती रहे और आपका काम आसानी से बन जाए। यहाँ से सीरीज़ वाला पावर कनेक्ट करेंगे। देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर हमारा बिल्कुल साउंड गायब, आवाज़ गायब, नो घड़घड़ाहट। ओके, काफ़ी मस्त चल रहा है। तो इस तरह से अपने ब्लोअर फैन को घर पे आराम से ठीक कर सकते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं होगी। ओके। और यहाँ पर ऊपर का जो ढक्कन है, यहाँ लगाएंगे तो इंडिकेटर हमारा यहाँ पर थोड़ा सा जो इसमें लॉक होता है निकल गया है। तो इसको यहाँ पर टेप लगा के और इसको चिपका देंगे, ताकि ये हमारा बाहर शो करे। तो इस तरह से टेप लगा दीजिएगा अगर आपको इंडिकेटर में ऐसी दिक्कत आती है तो। ओके। और इस कवर को बैठा के अब इसको हीट करके आपको दिखाते हैं, मेन पावर पर कनेक्ट करके। तो इस तरह से, और ये जो आगे का नेट है, इसको भी साफ़ करके, और इसमें ऊपर दो होल है, इसको यहाँ पर लगा के इसको बैठा लीजिएगा, बराबर। और यहाँ से हम मेन पावर कनेक्ट करेंगे और इसको हीटिंग देंगे। तो यहाँ पर मेन पावर कनेक्ट कर दिए, बिल्कुल मस्त चल रहा है दोस्तों, और मस्त हवा आने लगी। ओके। तो ऐसी प्रॉब्लम, ऐसी दिक्कतें आती रहती है दोस्तों, तो घर पर आसानी ठीक सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक वाला ज़रूर बटन दबा दीजिएगा, और वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और भी कोई भी प्रॉब्लम हो ब्लोअर के मुतालिक, तो हमारे चैनल पर बहुत सारी वीडियो है, आप उनको देखकर अपना सॉल्यूशन कर सकते हैं। वीडियो को शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।